हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो फ्रेंड्स, ये हमारी RX-Z है और इसमें हमने ये न्यू कैट साइलेंसर चेंज किया है 5 स्पीड का, और गाड़ी को किया है वॉश। ये देख लो। अब इसमें काम बचा है गियर बॉक्स का, 5 स्पीड गियर बॉक्स इंस्टॉल कराना है। वो अभी बाद में कराएंगे हम। पहले आप गाड़ी का साउंड सुन लीजिए। ये स्टॉक साइलेंसर है 5 स्पीड का। ये देख लो पूरी गाड़ी, ठीक है। ये तो तो गाइस, इसको हम स्टार्ट करते हैं और इसकी आवाज़ सुनना कैट साइलेंसर की। हमने इसमें कोई मॉडिफिकेशन नहीं किया है। ये देख लो भाई, ये इसकी ओरिजिनल आवाज़ है। का मीटर वगैरह, RPM मीटर सब कुछ ओके है। तो दोस्तों, आपको इसकी आवाज़ कैसी लगी? ये इसकी ओरिजिनल आवाज़ है। कमेंट में ज़रूर लिखकर बताना। और जो भी हमारे चैनल पर नया है वो चैनल को तो फ्रेंड्स देखिए, ये हम इसको गाड़ी चल रही है अभी, देखो सब कुछ वर्किंग है। थोड़ा आवाज़ का वो शोरगुल हो रहा है, तो आवाज़ से और इससे थोड़ा कम आ रही होगी, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। और इसका आप साउंड सुनिए चलते हुए का, बहुत शोरगुल हो रहा है हाईवे पर भाई। देखो दोस्तों, साउंड सुनना है इसका, थोड़ा स्पीड करता हूँ इसकी।